असलकुम दोस्तों ये सीलिया की अपडेट आई है और मतलब सीलिया के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी और जिन दोस्तों ने माइनिंग की थी सीलिया ऐप के अंदर और उन्होंने अपने टोकन क्लेम नहीं किए थे उनके मतलब हम इस वीडियो में बात करेंगे और उसके बाद ये सीलिया आगे क्या करने जा रही है और इसकी क्या नई अपडेट्स हैं उसके बारे में आपको मतलब थोड़ा सा आगाह करना चाहता हूँ क्योंकि इसके साथ एक लेटर जो है सीलिया के मतलब मार्केट में चल रहा है तो वो उस पर हम बात करेंगे कि वो एक्चुअल है क्या ये मेरे किसी दोस्त ने मुझे लेटर भेजा है मेरे पास प्रेसली सीलिया के मतलब के सीलिया एक्सचेंज जो है वो अपना दस तारीख दस मार्च के बाद अपनी नई ऐप लॉन्च कर रही है और पुरानी सीलिया के अंदर जिसके जो अपना एसेट्स वगैरह हैं वो अपने निकाल लें तो सेम मतलब उसमें फिर आपको न्यू साइनअप वगैरह करना पड़ेगा और इस किस्म की इनकी अपडेट देखने को मिली है कि सेंग गुड बाय टू सीलिया एक्सचेंज जो पुरानी एक्सचेंज है उसको ख़त्म करके नई एक्सचेंज पर दस मार्च 2025 को लॉन्च की जा रही है और उसके बाद इन्होंने मतलब बताया क्योंकि काफ़ी लोगों ने अपनी जो है माइनिंग कम्प्लीट की थी अपने के की थी no <laughs> और टेलीग्राम बोर्ड में जाके इन्होंने क्लेम वगैरह भी किए थे तो उन माइनर्स के लिए भी इन्होंने अपडेट दे दिए कि जैसे आप ये देख सकते हैं कि इन्होंने बताया है कि सीलिया जो सर्वर है वो अब पहले क्या था कि ये सीलिया एक्सचेंज सिर्फ मतलब नाइजीरिया में ही चलाई जा रही थी बाहर नहीं आ रही थी अब इसको एक्सपेंड कर दिया है वाइडली मतलब कि पूरी दुनिया के लिए इनको कर दिया है और उसके बाद इन्होंने बताया कि क्लेम जो है विल बी डन मंथ ली बेस पे ये क्लेमिंग देंगे आपको और उसके बाद इसकी जो दूसरी अपडेट आई है वो ये कि जो सीलिया की एक्सचेंज है वो सेंट्रलाइज एक्सचेंज सेंट्रलाइज ग्लोबल एक्सचेंज कर दी जा रही है और साथ में इन्होंने नोट में एक चीज़ मतलब ना बताई है जो माइनर्स के लिए काफ़ी खुशखबरी की बात है एवरी वन डेट नाट क्लेम जिन्होंने अपने क्लेम नहीं किए थे टोकन्स सीलिया के वो एबल होंगे डैक्स बोर्ड से अपने टोकन जो है वो क्लेम कर पाएंगे अपने वॉलेट के थ्रू जो वॉलेट आपने लगाया था उसकी फ्रेश कीज आपके पास होनी चाहिए तो वो भी आपको मतलब वहाँ से आपके टोकन जो आपकी मेहनत थी वो भी आपको दे दी जाएगी और उसके बाद इन्होंने बताया कि हम अपना न्यू टोकना मिक्स जो है इसी मंथ लेके आ रहे हैं मार्च के महीने में ही और उसके बाद जो मैनेजमेंट है वो भी बनाई जा रही है ग्लोबली कि पूरी दुनिया के अंदर और इन्होंने ये एक अपना जो कह लें कि आपको लुक दिया है व्यू दिया है कि हमारी इस टाइप की एक्सचेंज होगी तो मेरे ख़्याल से तो मतलब ये अच्छे ख़ासा रेट इसका जाना चाहिए आगे जाके इसका फ्यूचर अच्छा लग रहा है बहरहाल फिर भी आप अपना रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से देख लेना कि अगर आपको समझ आए फिर भी हमारे पास नहीं होने चाहिए तो मतलब पाँच सौ हज़ार टोकन आप अपने पास रख लें दो तीन डॉलर के कि आपको मतलब कहीं पर अगर कोई अच्छा रेट इनका चला जाता है क्योंकि ये भी एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है तो कल हमारे सामने आई थी अपना बाइनेंस तो उनके बी एन बी देखें कि अभी आजकल मतलब ना छ सात सौ से छः सौ डॉलर के बीच में ट्रेड कर रहा है अच्छा खासा उसका रेट जा रहा है और उसके बाद ओ एक्स का देख लें अपना ओके बी कोइन हो गया आप उसके बाद क्यू कॉइन का अपना कॉइन देख लें कि के, के सी एस का रेट क्या था और अभी मतलब ना क्या रेट चल रहा है इसका तो अच्छा खासा मतलब इसका रेट जा सकता है और हमें प्रॉफिट भी अच्छा खासा हो सकता है तो ज़्यादा नहीं आप कुछ ना कुछ मतलब इसके अपने पास मतलब ना चीज़ें रख लें तो जो हमें बाद में मतलब हमारे लिए फ़ायदेमंद हो और हमारे काम आ जाए तो ये भी थोड़ा सा आप अपडेट को देख लीजिएगा इनका जो न्यू ग्रुप वगैरह बना है सीलिया का तो थोड़ा सा कंसीडर कर लीजिएगा कि ये कैसे काम करेगा और क्या तरीके का है और कैसे मतलब ना आपको यहाँ से फ़ायदा मिल सकता है तो इन चीज़ों पे आपकी खुद की भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए क्योंकि ये फ्यूचर का आपके सामने है थ्री प्रोजेक्ट हैं और 514 जो हैं इसके केस फॉलोअर्स हैं तो वो थोड़ा सा आपके लिए बनता है कि आप उसको भी थोड़ा सा देख लें साथ साथ में और इनकी ये जो अपडेट्स वगैरह आ रही हैं वो भी देख सकते हैं आप मज़ीद अगर ऐसी कोई अपडेट वगैरह आती है तो मैं इनशाला आपको जल्दी आ, आपको वीडियो बना के आपको अपडेट कर दूँगा